Good morning, children. Children, today we will learn and write sound of ug and up. Okay? बेटा पहले मैम ने आपको एक बार पहले साउंड पढ़ाए हैं. सो आज मैम आपको अग एंड अप साउंड आपको रीड भी कराएंगे और आपकी नोटबुक में आपको लिखवाएंगे भी. ओके? इससे पहले मैम ने आपको अट साउंड के वर्ड आपको आपकी नोटबुक में लिखवा दिए. ओके? सो टुडे वी विल राइट साउंड ऑफ अग एंड अब. ओके? नाउ लुक हियर. फर्स्ट वी विल रीड. यस, ओपन योर बुक. लव यू. सब अपनी बुक ओपन कीजिए. यस, पेज नंबर 26. ओके? यस, सबने अपनी बुक ओपन कर लिया बेटा. नाउ लुक हियर. पुट द फिंगर इन योर बुक. ओके? अग साउंड. अग साउंड मीन्स वावल ओ, सॉरी यू. ओके? पुट द फिंगर. B-U-G. ब अग. बग. बग एक कीड़ा होता है. नाउ लुक हियर. H-U-G. ह अग. हग. हग मीन्स होता है गले मिलना. ओके? हग करते हैं ना आप छोटे बेबी को, प्यार करते हो तो गले मिलना. ठीक है? J-U-G. ज अग. जग. नाउ लुक एट द पिक्चर. किसकी पिक्चर बनी हुई है? जग की. M-U-G. म अग. मग. ओके? नाउ लुक हियर. मग की पिक्चर बनी है बेटा. ओके? नाउ लुक हियर. साउंड ऑफ अब. सब अपनी बुक में फिंगर रखे बेटा. C-U-B. क अब. साउंड ऑफ वर्ड अब. वॉवल कौन सा यूज हो रहा है? यू. ओके? कब. अ लॉयन बेबी. ओके? ठीक है? लॉयन में शेर के बच्चों को क्या बोलते हैं हम? कब. ओके? T-U-B. ट अब. टब. नाउ लुक एट द पिक्चर. यहाँ पे देखिए कब की पिक्चर बनाई है. बेबी की, लॉयन बेबी की पिक्चर. और यहाँ पे टब की पिक्चर. टब. नाउ नेक्स्ट. R-U-B. र अब. रब. रब मैम आपको बोलते हैं ना, अपने नोटबुक आपने अच्छा वर्क नहीं किया है. नाउ रब करो अपनी नोटबुक को. यस चिल्ड्रन, रब. रब मीन्स होता है जो मैम आपको बोलती है ना, आपने नोटबुक में गलत वर्क किया है, इसको रब करो. ओके? तो आप क्या करते हो? उसको रब करते हो ना, मीन्स उसे मिटा देते हो. तो रब करना. ओके? नेक्स्ट. D-U-B. ड अब. D-U-B क्या होता है बेटा? डब. डब मीन्स क्या होता है? डब मीन्स होता है प्रहार करना. प्रहार. देखो यहाँ पे लुक एट दिस पिक्चर में. देखो एक बच्चा कर रहा है ना, मार रहा है ना, प्रहार कर रहा है. तो डब मीन्स होता है प्रहार करना. ओके? यस. नाउ अब हम लिखेंगे साउंड ऑफ वर्ड्स अग. आपकी बुक से लिखेंगे. आपके पास बुक है ना बेटा? तो मैम भी बुक से लिख रहे हैं. ओके? बी. Now first look here. Monday. Which day is today? Monday. Class work. Date 4-10-2021. Okay? Sound of words ug. Okay? B plus U G equal bug. मैम भी रब कर रहे हैं ना बेटा. बग. यस बेटा, मैम ने यहीं से लिखा है. नाउ लुक हियर. बग. अब नेक्स्ट. हग. H प्लस U
G, hug. Now next, मैम ने hug यहाँ से लिखा है. Now look here, next word is jug. J plus U G, jug. जग. ओके, वेट बेटा, अगर आप मैम का भी अगर देखिए, मैम से भी अगर मिस्टेक हो रहा है तो मैम क्या कर रही है, रब कर रही है ना. यस, जग. नाउ नेक्स्ट, मग. M प्लस U G इक्वल मग. MUG क्या होता है बेटा, मग. नेक्स्ट, आपकी बुक में बेटा ओनली फोर साउंड ऑफ वर्ड्स आपके हैं, तो मैम ने 2 साउंड ऑफ वर्ड्स और लिखे हैं. ओके बेटा, T प्लस U G, टग. टग मीन्स आपको पता है क्या होता है, टग मीन्स होता है खींचना या घसीटना. अगर हमारे पास कोई बड़ा सा सामान होता है और हम नहीं ला पाते हैं तो हम क्या करते हैं, उसे खींचते हैं. जैसे ब्रीफ केस वगैरह, सूट केस वगैरह होता है ना, तो हम उसे क्या करते हैं, खींचते हैं. ओके, तो टग मीन्स होता है खींचना या घसीटना. नेक्स्ट, R प्लस अग, रग. R प्लस R U G, R अग, तो क्या हो गया बेटा, रग. रग मीन्स आपको पता है क्या होता है, रग मीन्स होता है कारपेट. कारपेट जिसको हम कालीन भी बोलते हैं, रग बोलते हैं उसे. ओके, नाउ लुक हियर, बग, हग, जग, मग, टग, रग. ओके, नेक्स्ट, साउंड ऑफ वर्ड्स अब. ओके, नाउ लुक हियर, मैम आपकी बुक से ही लिखेंगे. ओके, यस. नाउ फर्स्ट, C प्लस U B, कप. कब आपको बताया था ना मैम ने, लॉयन बेबी, कब. नेक्स्ट, T प्लस U B, टब. R, ना लुक हियर, आपकी बुक में ही लिखा है ना बेटा, R प्लस U B इक्वल रब. RUB क्या होता है बेटा, RUB, रब. नेक्स्ट, D. नेक्स्ट वर्ड कौन सा है, ना लुक हियर, ड अब, डब. तो D प्लस U B इक्वल डब. यस मैम, 2 साउंड ऑफ वर्ड्स अब के मैम आपको लिखवा रहे हैं. ओके, नेक्स्ट है हब. H प्लस U B, हब. हब मीन्स होता है पहिए की धुरी होती है ना बेटा, एक गोल चक्र टाइप का, उसे बोलते हैं हब. हब. S प्लस U B, सब. सब सहायक या अधीन बोलते हैं. ओके, सब. ओके, यस. सो आपके साउंड ऑफ वर्ड्स अग एंड अब आपके कंप्लीट हो चुके हैं वॉवल यू के. ओके, सो आप अपनी बुक कैसे रीड करेंगे, जैसे मैम ने रीड किया था. ओके बेटा, थैंक यू.